जय हिंद दोस्तों। आज हमारे पास ये एक डेस्कटॉप आया है जिसका मदरबोर्ड ख़राब है। आप इसका मॉडल नंबर देख सकते हैं, ऑप्टिलेक्स 7010 है। चलिए आज हम इसमें एक नया मदरबोर्ड लगाएंगे जो अलग कंपनी का है, मतलब इस कंपनी का नहीं है। क्योंकि मार्केट में एक तो इसका ये जो जनरेशन का है इसका बोर्ड नहीं मिलता है ना ही सर्विस सेंटर में, क्योंकि कंपनी अब इस मदरबोर्ड को नहीं बनाती है। वो बहुत ओल्ड वर्जन हो गया है, तो इसलिए मार्केट में अभी इसमें जो जिस वर्जन का लगा हुआ है वो बोर्ड अभी मिलता है। तो हमने ये दूसरी कंपनी का लाया है, आप देख सकते हैं ये मदरबोर्ड है। आज हम इसी मदरबोर्ड को इंस्टॉल करेंगे इसमें और इसे चला के देखेंगे। देखिए इसे खोलने के लिए यहाँ पे एक लॉक दिया हुआ है, इसे पकड़ के खींचना है, ये ऐसे उठाना है, इधर इस साइड से भी उठेगा और ये लॉक लगा रहता है इसके अंदर। इस तरह से ये खुल गया। अब इसका मदरबोर्ड डिसअसेंबल करते हैं।
मदरबोर्ड उसमें इंस्टॉल कर लिया। सॉरी फॉर आपको वीडियो पूरा नहीं दिखा पाए क्योंकि इसमें बहुत जगह मुझे मॉडिफिकेशन करना पड़ा। आइए हम आपको दिखा देते हैं कि क्या मॉडिफिकेशन किए हैं इस कैबिनेट में। जैसे ये 3.0 का जैक है, ये बोर्ड पे अवेलेबल नहीं है इसलिए ये नहीं लगा। 2.0 का एक सिंगल USB काम करेगा। जैसे आप देख लीजिए इसमें 4 USB कनेक्शन है जिसमें कि एक ही USB कनेक्शन काम करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे लगा दिया है इसका USB और पूरा तार यहाँ नहीं पहुँच रहा था। वैसे ये जैक अलग है इसलिए एक ही USB काम करेगा, मैंने इसमें फिट कर दिया है। दूसरी समस्या क्या आई हमको कि ये जैसे इसका पावर स्विच ऑन ऑफ है और इसमें पावर LED साथ है तो ये जैक इसके साथ नहीं कनेक्ट होता क्योंकि ये अलग जैक है, ये अलग जैक है। यहाँ पे इसका जैक है तो हमने ये 2 वायर ले लिए और इस 2 वायर को इस दोनों वायर के साथ एक ऑन ऑफ में और एक LED पावर LED में दे दिया है। तो अब ये पूरी तरह से काम कर रहा है। चलिए आपको हम ऑन करके दिखाते हैं। ये हम पावर स्विच ऑन किए और ये देखिए फैन चल गए, आगे का फैन भी चल गया, काम कर रहा है। देखिए हमारा डिस्प्ले आ गया। और ये ऑन हो गया। ये पहले का विंडो है
ये स्क्रीन एक्सपायर्ड है। ये ओके, सही हो गया। तो आज हमने इसमें दूसरी कंपनी का मदरबोर्ड डाल के इसको कर दिया। थैंक यू दोस्तों।